हेलो बच्चों, देखो बच्चों यहाँ पे है, ये टैक्सी है। ठीक है, ये स्कूल बस है और ये वैन है। ठीक है, ये डाला बॉडी है और ये ट्रक है और ये मिक्सचर मशीन है और ये हेलीकॉप्टर है। इस सारे गाड़ी को हम लोग बारी बारी से चला करके देखेंगे कि कौन सा गाड़ी का ज़्यादा स्पीड है। ठीक है, तो चलिए हम लोग टैक्सी से स्टार्ट करते हैं। देखिए, ओ ये तो जाके डाला बॉडी मार गया। ठीक है, अब इसको देखते हैं फिर से। ओ ये तो जाके फिर से डाला बॉडी मार गया। चलिए ठीक है, इसको ला के यहाँ पे छोड़ देते हैं। ठीक है, ओ ये तो काफ़ी इंजन इसका पावरफुल है। ठीक है, अब इसको यहाँ ला के छोड़ देते हैं। उसके बाद अब इसको इस गाड़ी को जो ऐसा कि ले करके और कुछ रेस ले करके उधर छोड़ेंगे ताकि कुछ अच्छा लगे। ठीक है, तो चलिए। ओ देखो दोस्तों, देखो बच्चों वहाँ चला गया। ओ अब इस गाड़ी को भी उसके पीछे पीछे छोड़ेंगे, टैक्सी को भी उसके पीछे पीछे देखते हैं कहाँ तक जा रहा है। देखो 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 बच्चों, जा गया। ओ तो उससे भी आगे चला गया। अब इस गाड़ी को देखते हैं, इसको छोड़ करके। देखो ये जो है डाला बॉडी, इसको छोड़ते हैं। ओ देखो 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 बच्चों, देखो ओ तो उधर चला गया। अब इसको देखते हैं ट्रक को। ट्रक कहाँ, ट्रक जो है नहीं, ट्रक तो नहीं जा पा रहा है, तो ट्रक को हम लोग छोड़ देते हैं। अब इसको देखते हैं, मिक्सचर मशीन को देखते हैं करके, मिक्सचर मशीन कहाँ तक जा रहा है। ठीक है, देखिए मिक्सचर मशीन जा रहा है। ओ ये तो काफ़ी ज़्यादा बाई हो गया था। अब इसको देखते हैं, स्कूल बस को देखते हैं करके। अब इसको उस सारे गाड़ी को हम लोग यहीं पे लेकर के आते हैं। उससे पहले हम एक और छूट रहा है ट्रक को छोड़ करके, और ये हेलीकॉप्टर इसको उड़ा करके देखते हैं। ओ ये तो सारे को बाप निकला। ओ माय गॉड, ये तो जाकर वो लट्ठी गया। चलिए अब सारे गाड़ी को हम लोग इधर से ले आएंगे और धीरे धीरे करके पहले मैं इस टैक्सी को भेजूंगा। ठीक है, पहले मैं इस टैक्सी को भेजूंगा। देखिए यहाँ पे इस टैक्सी को भेजते हैं, ज़्यादा जोर से नहीं भेजेंगे क्योंकि वो उस ट्रक को पार कर जाए। देखिए चला जा चला जा, ओ चला जा भाई, चला जा चला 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 जा। देखिए वहाँ पे चला गया। देखिए अब इसके बाद मैं इससे भेजूंगा। अब इसको मैं इससे भेजूंगा, इस गाड़ी को मैं भेजता हूँ। ठीक है, चला जा भाई, चला जा चला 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 जा। ओ ओ ओ ओ ओ स्टॉप। देखिए वहीं पे जाकर रुक गया है। अब मैं इस गाड़ी को भेजूंगा। देखिए यहाँ पे वैन है और स्कूल बस को मैं भेजता हूँ। ठीक है, चला जा भाई, चला जा चला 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 जा। ओ बस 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 स्टॉप। देखिए आप वहीं पे जाकर रुक गया है। अब देखिए मैं इस मिक्सचर मशीन को मैं भेजूंगा। देखिए यहाँ पे मिक्सचर मशीन है, और मिक्सचर मशीन को मैं अब यहाँ से रेस लेके भेजूंगा। ज़्यादा जोर से नहीं भेजूंगा, नहीं तो ओ नो ये तो रास्ता में रह गया। अच्छा कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ से मैं अब डाला बॉडी को भेजूंगा। देखिए यहाँ पे डाला बॉडी है, डाला बॉडी को मैं भेजूंगा वहीं पे। ओ नो ये तो डाला बॉडी तो कहीं और ही चला गया। देखिए आप वहाँ पे चला गया, आप देख पा रहे हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे अब मैं इस हेलीकॉप्टर को भेजूंगा अपने जगह पर। देखते हैं ये जा रहा है कि नहीं अपने जगह पर। ओ हो नो नो नो, ये 3 गाड़ी जो है कि अपने जगह पे गया, ये 3 गाड़ी जो है अपने जगह पे नहीं गया। तो चलिए जो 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 नहीं गया है उस सबको हम लोग अपने जगह पर भेजते हैं। देखते हैं कितने बार में ये जा रहा है। तो ये अभी भी नहीं गया है मिक्सचर मशीन। और ये जो है ये टैक्सी में भी थोड़ा सा पीछे है, तो इसको हम लोग थोड़ा सा रेस ले करके छोड़ दे रहे हैं अपनी जगह पे। वो चला जाएगा। देखिए चला गया बस। उसके बाद देखिए यहाँ पे मिक्सचर मशीन को थोड़ा सा रेस ले करके और छोड़ दे रहे हैं, तो ये भी अपना जगह पर जाके चला जाएगा। देखिए चला गया। अब बच रहा है 2। देखिए यहाँ पे ये 2 है, तो इस जो हेलीकॉप्टर है इसको हम लोग थोड़ा सा इधर ना चलेंगे। ठीक है, उसके बाद इसको अब इधर से रेस लेके भेजेंगे तो चला जाएगा अपना जगह पे। देखिए यहाँ पे रेस लेकर के बस जा करके देखिए वहाँ पे चला गया। उसके बाद अब एक और गाड़ी बच रहा है, कौन सा? देखिए यहाँ पे डाला बॉडी को भी थोड़ा सा रेस लेकर के उसके बाद छोड़ते हैं। देखते हैं कि ये जा रहा है कि नहीं जा रहा है। ओ नो, डाला बॉडी तो पूरी तरह से बच के निकल गया और आगे चला गया। ठीक है, तो मैं फिर इसको
ट्राई करता हूँ कि आखिर ये कितने बार में जाएगा। तो फिर इसको मैं यहाँ से इसको छोड़ता हूँ यहाँ से रेस लेकर के, और ये जा रहा है कि नहीं जा रहा। हाँ चला गया, डाला बॉडी जाके अपने पार्क में हो गया। उसके बाद इस गाड़ी को जो है स्कूल बस को मैं यहाँ से रेस लेकर के उसके बाद फिर मैं छोड़ता हूँ, देखता हूँ कि ये कहाँ जा रहा है। देखिए तो सारे गाड़ी अपने अपने जगह पे पार्क होगा। अब मैं ऐसा करता हूँ कि मैं इस गाड़ी को, ये डाला बॉडी को इस पे लाद देता हूँ, ठीक है। स्कूल बस पे लाद के उसके बाद मैं देखता हूँ छोड़ करके ये कहाँ तक जाता है, ठीक है। क्या इस स्कूल बस इसका लोड ले पाएगा। देखिए यहाँ पे स्कूल बस है, और मैं इसको जैसे कि स्कूल बस पे डाला बॉडी को लाद करके उसके बाद में देखता हूँ बच्चों की क्या ये लोड ले पा रहा है। लोड लेकर क्या ये चल पाएगा, यदि चल पाएगा तो कितना दूर जाएगा, तो उसी पर हम लोग इसको देख रहे हैं एक्सपेरिमेंट करके, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे, ओ ये तो बहुत अच्छा ही लोड ले रहा है। तो चलिए इसको हम ऐसे करते हैं, एक्सपेरिमेंट को और बढ़ा देते हैं, कितना दूर ये तय करेगा उसका हम लोग एक बना करके देखते हैं, ठीक है। तो चलिए इसको देखते हैं। यहाँ पे देखिए ये स्कूल बस है, इसको पे मैंने ये ला दिया, ये मिक्सचर मशीन। अब इसको मैं देखिए यहाँ पे डाला बॉडी